रात में और मिडनाइट में यानी आधी रात में जा कर के या फिर लेटने के तुरंत बाद किसी को अगर बहुत ज़्यादा खांसी होती है, सूखी हो या बलगम वाली हो, प्रोडक्टिव या नॉन प्रोडक्टिव हो यानी ड्राई हो, कैसी भी हो, यानी स्पेशली रात में हो रही हो, चाहे बच्चे हो, बुजुर्ग हो, महिलाएं हो, कोई भी हो, है ना, रात में हो रही है, स्पेशली ज़्यादा रात में हो रही है, बीच रात में हो रही है और जब लेट रहे हैं तब हो रही है ना, तो उसके लिए होम्योपैथिक में एक मेडिसिन आती है ड्रोसेरा मेडिसिन आप लाएँ 200 पोटेंसी में, और उसको जो है सोने से पहले ले लें, सुबह में ले लें और शाम में ले लें। बहुत अच्छा काम करेगी, बहुत शानदार रिजल्ट है उसके। 3-3 या 4-4 बूंदें उसकी या तो जीभ पर ले लें या फिर चम्मच में मिला कर ले लें, थोड़ा सा पानी मिला के उसमें 3-4 बूंदें, बहुत अच्छा काम करेगी, बेस्ट मेडिसिन है।